मुझे उस पेट शॉप पे जाना है। बेटा क्या करोगे पेट शॉप पे जाके? अच्छा मम्मा, मैं कुछ लूंगी नहीं, बस पेट्स तो देखने दो। चलो। मम्मा वो चिड़िया देखो कितनी सुंदर है, दिला दो ना। बेटा मैं तुम्हें एक नहीं बहुत सारी चिड़िया दिलाऊंगी, आओ मेरे साथ। चलो। भैया ये गुलमोहर का पेड़ कितने का है? 200 रुपए का है। दे दो भैया। मम्मा मैंने तो आपसे पक्षी मांगा था, लेकिन आप तो पेड़ ले आए। बेटा 1 साल में ये पेड़ बहुत बड़ा हो जाएगा और उसके बाद इसके ऊपर बहुत सारे पक्षी आके बैठेंगे और इस पेड़ को अपना घर बनाएंगे। अब मैं समझी, ये तो बहुत अच्छा आइडिया है मम्मा। आपको क्या लगता है, हमने सही किया?